हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। यहाँ पर देख सकते हैं अभी हमारे पास ये जो फ़ोन आया हुआ है, ये रियलमी का फ़ोन है। और इसमें प्रॉब्लम हम बता देते हैं आपको कि इसमें प्रॉब्लम हुआ है कि इसमें जो माइक इसका वर्क नहीं कर रहा है। देखिए, हम खोल कर इसको दिखाते हैं, ऑन करके इसमें रिकॉर्ड को चालू करते हैं तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, हम रिकॉर्ड को ऑन करते हैं। ऑन करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं कुछ भी पॉइंट नहीं चल रहा है। यहाँ पर देखिए, थोड़ा भी पॉइंट नहीं चल रहा है, यानी माइक हमारा वर्क नहीं कर रहा है। ठीक है, तो इसको कैसे सही करेंगे, इससे को सबसे पहले तो हम बोलते हैं और दिखाते हैं आपको। यहाँ पर ये माइक है इसका, ठीक है। और इस जगह को निकालते हैं। निकालने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं ये माइक है, ठीक है। यहाँ पर दो रेजिस्टेंस होता है, यहाँ से सप्लाई माइक में आता है, और ये वाला माइक यहाँ पर रेजिस्टेंस होता है, ठीक है। और हीटिंग कर रही है, रेजिस्टेंस ख़राब हो जाता है तो ये माइक काम नहीं करता है। तो यहाँ पर पहले रेजिस्टेंस को हम चेक करेंगे। और ज़्यादातर इसमें हीटिंग का रेजिस्टेंस ही ख़राब होता है, माइक थोड़ा बहुत ही रेयर केस में ख़राब होता है। तो पहले हम यहाँ पर रेजिस्टेंस को रिमूव करेंगे, और रिमूव करने के बाद उस दोनों पॉइंट को हम शॉर्ट करेंगे। और देखिए, यहाँ पर हमने रिमूव कर दिया। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर उंगली पर हमने रखा है रेजिस्टेंस को, और जो रिमूव हुआ है यहाँ पर देख सकते हैं। और हम करेंगे इस दोनों पॉइंट पे यहाँ पर पेस्ट लगाते हैं। पेस्ट लगाने के बाद यहाँ पर तो आपको दिखाई नहीं देता होगा, लेकिन कोशिश कीजिएगा यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ पर जो छोटा सा रेजिस्टेंस है वही होता है ख़राब। तो यहाँ पर हमने देखिए पेस्ट लगाकर हमने यहाँ पर दोनों पॉइंट को ज्वाइंट कर रहे हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर हमने दोनों पॉइंट को ज्वाइंट कर रहे हैं। और करने के बाद आपको चेक करके दिखाएंगे। तो सबसे पहले तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं, और इस पर नहीं होगा तो माइक को आप रिमूव करके लगा सकते हैं। तो आपको दिखाने की कोशिश करेंगे, हालांकि हमारा फ़ोन से उतना क्लीन नहीं आ रहा है, वहाँ पर देख सकते हैं। तो हमने जम्पर ले लिया है, ज्वाइंट कर लिया है। अब चलिए इसको सॉकेट को लगाते हैं और आपको चेक करके दिखाते हैं। तो यहाँ पर हम बैठाते हैं। इससे पहले ये स्पीकर भी बैठा लेते हैं ताकि आपको साउंड सुनाई दे। तो इसको लगाते हैं, और लगाने के बाद आपको ऑन करते हैं मोबाइल को, और साउंड को रिकॉर्ड करके दिखाते हैं आपको। यहाँ पर देखिए, हमने रिकॉर्ड ऑन कर दिया है, और यहाँ पर ओके करते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर दोस्तों पॉइंट चल रहा है, ठीक है। पूरी तरह से हमारे यहाँ पर रिकॉर्ड हो रहा है, देख रहे हैं पॉइंट चल रहा है। अब इसको ओके करते हैं। देखिए पॉइंट चल रहा है इस पर, यानी रिकॉर्ड हो रहा है, ठीक है। इसको ओके करते हैं। ओके करने के बाद आपको सुना कर भी दिखा देते हैं, आप ध्यान से सुनिएगा। देख सकते हैं दोस्तों, सुनाई दे रहा है, देख सकते हैं।